बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारक चौधरी, आप देख रहे हैं मुझे अज़ीज़ कैटल फार्म एंड प्लाई सेंटर हासिलपुर से 21 फरवरी 2025 और दिन है जुमे का। सारे दोस्तों को जुमा मुबारक हो। और आज मैं आपको बछड़े चेक करवाऊँगा, कुछ 4-5 अपने फार्म के, बड़ा छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ठीक है, ताकि मैं आपको अपनी पलाई के बारे में जानवर भी दिखा सकूं और जानवर और पलाई भी आपको चेक करवा दूँ। दूसरा भी मौसम थोड़ा सा ख़राब है, बारिश हुई है हमारे पास, तो बारिश में थोड़ा स्ट्रेस आता है जानवरों के ऊपर। बहरहाल ये जी कलीम साहब का बछड़ा है। कलीम भाई यूएसए से। शहजाद भाई से ज़रा अच्छा ना, ज़रा चेक करवाएं चारों तरफ से। चेक करें जी, माशाल्लाह ब्राह्मण टच के अंदर है जी। कलीम भाई यूएसए से, ये कराची से बिलोंग करते हैं वैसे तो। ये जी माशाल्लाह, ठीक है, पूरा बछड़ा आपको नज़र आएगा वीडियो में। ये देखें जी। अच्छा, ये सिर्फ मैं आपको इसका पेट नहीं चेक करवाऊंगा, बल्कि ये देखें, ये चेक करें माशाल्लाह। इनू ज़रा इधर लेके आओ, ज़रा इधर लेके, तो इधर में ऐसा साइड सूरज आगे। ये जी माशाल्लाह, ऊपर से मैं आपको दिखाता हूँ इसकी बैक साइड से। ये जी माशाल्लाह, और हाइट भी चेक करें, अफजल भाई के बराबर जाती है, ठीक है। ये चेक करें जी, ऊपर से भी। ये देखें जी माशाल्लाह, पूरे एसओपीज़ के अंदर है। और पलाई भी चेक करें, बिल्कुल शरीफ बछड़ा है। और ये माशाल्लाह जी, ये नया आया है अभी, और टैग नंबर 804, कैदी नंबर 804। हाय बस भाई, अभी थोड़ा गुस्सा भी करता है ये है जी अपना अंसारी भाई, सुफियान साहब, सुफियान साहब। ये जी सुफियान भाई का हैदराबाद में जो जाएगा, और सुफियान साहब हैं कराची का, हैदराबाद से, सॉरी। तो ये इनू यार इधर लैके आओ ना ज़रा, इधर कैमरे के अगे लैके आओ ज़रा, परेशान कर। ओहो अच्छा ना, अभी गुस्सा नहीं करना, इधर लै, थले लाओ इनू। ओहो बस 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 बस, हो। असल में ना इसको निकेल डाली है, तो ये ज़रा थोड़ा बुरा मना रहा है। अच्छा, मैं बस फड़ के रखो, मैं इधर चेक करवाना। ये जी चेक करें माशाल्लाह, कैदी नंबर 804 को। तो ये सुफियान भाई ने ख़ुद से ये नंबर दिया है इसका, टैग का। ये क्योंकि छोटा है, दरमियाना बछड़ा है, ये वचोला, और ना बड़ों में है ना ये छोटों में है। तो अभी ये इतना ज़्यादा पुराना भी नहीं है, नया ही है फार्म के ऊपर। तो ये आप चेक कर सकते हैं, ले जाओ। ये जी माशाल्लाह माशाल्लाह, अख्तर साहब का आ गया बछड़ा। चेक करें माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म की पलाई। तो अज़ीज़ कैटल फार्म जो है माशाल्लाह पाकिस्तान पूरे से सस्ती पलाई हो रही है। आप चेक करें और बताएं अगर इस बछड़े में किसी चीज़ की कोई कमी है। अल्हम्दुलिल्लाह हर लिहाज से आल ओके है। और दोस्तों, अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर जो है वो 2026 के बछड़ों की बुकिंग जारी है। सस्ती पलाई के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह 2026 के कुर्बानी के बछड़े जो हैं वो हमारे पास आ रहे हैं। तो जो दोस्त भी बछड़ा पलवाना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म पे। तो चेक करें माशाल्लाह पलाई, जानवर भी चेक करें माशाल्लाह एक्टिव है, तंदुरुस्त और फिटफाट। तो वैक्सीनेटेड अल्हम्दुलिल्लाह। और ये मर्दान में इंशाअल्लाह डिलीवर होगा जी अख्तर साहब के पास कुर्बानी के मौके पे। तो पूरे पाकिस्तान से जानवर हमारे पास आते हैं, कराची से लेकर पेशावर तक। आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से हो तो बछड़ा अपना पलवाई के लिए अज़ीज़ कैटल फार्म पे भेज सकते हैं। अज़ीज़ कैटल फार्म के दरवाजे दोस्तों के लिए खुले हुए हैं। ये जी माशाल्लाह कामरान भाई का बछड़ा है, और कामरान भाई कराची से। और ये देखें जी, अच्छा मैं ये आपको ना सारा चेक करवा दूँ। ये देखें जी, पटेला बछड़ा माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत है। इन्हू घुमाइए जरा दूसरी साइड नू। ये चेक करें जी माशाल्लाह, तोरो मड़ा इनू। हाँ ये देखें जी, अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर। इसके भी दांत भी चेक करता हूँ मैं, अभी पता नहीं 2 दांत हुआ है या नहीं। देखो खैनू ज़रा, नहीं है अभी 2 दांत नहीं हुआ ये। हाँ पक्का खीरा है, लेकिन 2 दांत नहीं हुआ। इंशाल्लाह हो जाएगा इससे पहले।
और पूरे SOPs के अंदर है माशाल्लाह। ये है जी कामरान साहब का, चेक करें माशाल्लाह। इधर दूसरी साइड लाके हो जी। ये जी अभी मैं आपको कोई एक आधा और भी चेक करवाता हूँ बछड़ा। ये देखें माशाल्लाह। ये जी मोहसन भाई यूके से, ये है जी मोहसन साहब का। अच्छा पहले मैं बछड़ा आपको पूरा दिखाऊं पैरों तक, ठीक है। अभी बारिश वारिश हुई है, थोड़े से जानवर हमारे ख़राब हो गए, तो थोड़ा सा मौसम बेहतर होगा इंशाल्लाह हम इनको नहलवाना भी शुरू करेंगे। ये देखें जी, ये है जी ब्राह्मण टच के अंदर है। दांत देखिए ये, खीरा ये हो जान थोड़े दिनों हाँ अभी खीरा है, खीरा है जी अभी, लेकिन हो जाएगा इंशाल्लाह। 2 दांत उम्मीद है हो जाएगा, अभी खीरा है, ठीक है। ये चेक कर सकते हैं जी आप, पलाई भी आप देख सकते हैं। इन्हों इधर ज़रा पैन उतरियो। ये जी ये मोहसन भाई का, चेक करें माशाल्लाह। रोको मड़ा, ये चेक करें जी, कोई जूम नहीं, कोई चीज़ नहीं, ये सारा कुछ ओरिजिनल है आपके सामने। मोहसन भाई यूके से जेल में जाएगा जी। और ये माशाल्लाह आपके सामने अभी खीरा बच्चा है, तो देख सकते हैं पलाई शाइनिंग बच्चे की। अभी हालांकि ये बारिशें ये हो रहे हैं, अभी तो सफाई सुथराई का काम इंशाल्लाह शुरू होगा 2-4 दिन तक। इन्हों इधर घुमाओ ज़रा दूसरी साइड पे, इनको नहलवाएंगे, साफ़ सुथरे होंगे। इनके अभी बाल छाल जो हैं वो सारे ये पहले वाले गिर जाएंगे। बस रोको, ये चेक करें जी पलाई।